नमस्कार, मेरा नाम पृथ्वी डावर है और ये हम अब आज कलर एंड नंबर थेरेपी में कफ एंड कोल्ड की बात करेंगे। कफ एंड कोल्ड में हम सिंपल जो हाथ राइट का है उसके दोनों नाखून के ऊपर वाइट या रेड कलर टाइपिंग वाली वाइटनर जो होती है करेक्शन इंक वो लगाएं, या रेड कलर स्केच पेन मार्कर पेन वाला या सिंदूर या जो भी आपको मिले वो लाल रंग लगाएंगे दोनों राइट के नाखूनों के, राइट वाले इंडेक्स और स्मॉल फिंगर पे लगाने के आप 15 मिनट में देखिएगा कि फेफड़े जो फट रहे थे खांसी से उसमें रात 2 बजे भी आपको उसका आराम लेना हो तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। रेड या वाइटनर आपके पास घर में रहते हैं और उसका आप खांसी के लिए कैसे लाभ लेंगे, और खांसी के साथ आपको कफ एंड कोल्ड दोनों हैं तो फिर आपको हाथ के आगे वाले हिस्से पे -45 और पीछे वाले हिस्से पे -55, नाखून वाले हिस्से पे -55 लिखना पड़ेगा। और ये हमें अगर आपको सिर्फ खांसी है तो या नाखून पे कर लीजिए या फिर और लिखा है, ये दोनों में से आपको लाल रंग लगाना पड़ेगा इस स्थान पे जहां पे बताया गया है। और आपको ये -45 और -55 क्यों लिखा गया है यहां पे, ये देखिए -45 हमारी ड्राइनेस एनर्जी के अंदर ह्यूमिडिटी को कम किया गया और कोल्डनेस को कम किया गया, तब हमारे कफ एंड कोल्ड का इलाज हो गया। -45 ग्रीन कलर से और -55 येलो कलर से। क्यों? क्योंकि जब हमने कोल्डनेस को कंट्रोल करना है तो येलो कलर की जरूरत पड़ेगी। तो जो हमारे मॉडल्स के अनुसार हमने देखा कि कलर हमें क्योर करते हैं, तो कलर हमें कौन सा लगाना है कोल्ड को कंट्रोल करने के लिए, पीला -55 लिखेंगे तो हम कोल्डनेस को कम कर रहे हैं। तो -45 लिखेंगे तो हम जो ड्राइनेस की ह्यूमिडिटी को कम कर रहे हैं। तो ह्यूमिडिटी मतलब जो श्लेष्मा है उसमें भी आपको तुरंत लाभ मिलेगा। तो ऐसे आप इस पूरे प्रक्रिया को आप अप्लाई कर सकते हैं और इसे बांटें ताकि हमारा भी मनोबल बढ़े और हम भी आपकी सेवा में और कार्य करें। क्योंकि अपने हाथ जगन्नाथ, आपको अपने हाथ का पता होगा तो आप देखेंगे कि इसमें हर बीमारी का उपचार छुपा हुआ है और 1 रुपए का भी खर्चा नहीं और 1 रुपए का भी कोई खतरा नहीं। मेरा यही मानना है कि आप इसे शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। पृथ्वी डावर आपकी सेवा में है। नमस्कार। चलेगा।